मेहनत ही सफलता की सीढ़ी है। कोको चिड़िया की कहानी। एक हरे भरे जंगल में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी जिसका नाम था कोको। कोको बाकी चिड़ियों से थोड़ी अलग थी क्योंकि उसके पंख छोटे थे और वह ज्यादा ऊंचा नहीं उड़ पाती थी। जंगल की दूसरी चिड़िया उसका मजाक उड़ाती थी और कहती थी, तुम कभी आसमान की ऊंचाइयों तक नहीं पहुंच पाओगी। कोको को यह बात बहुत दुख देती थी, लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसने सोचा, अगर मैं रोज मेहनत करूं तो एक दिन जरूर ऊंचा उड़ पाऊंगी। अगले ही दिन से कोको ने अभ्यास शुरू कर दिया। वह हर सुबह जल्दी उठती, छोटे छोटे फासले तक उड़ने की कोशिश करती और धीरे धीरे अपनी ताकत बढ़ाने लगी। शुरुआत में वह कई बार गिर जाती थी, लेकिन हर बार उठकर फिर कोशिश करती थी। दिन बीतते गए और कोको की मेहनत रंग लाने लगी। अब वह पहले से ज्यादा ऊंचा और दूर तक उड़ने लगी थी। जंगल की चिड़िया हैरान थी क्योंकि जिसे वे कमजोर समझती थी वही अब सबसे ज्यादा मेहनती बन गई थी। एक दिन जंगल में एक प्रतियोगिता हुई, सबसे ऊंचा उड़ने वाली चिड़िया। सभी चिड़िया उसमें हिस्सा लेने आईं। कोको भी थोड़ी घबराई हुई थी, लेकिन उसने खुद पर भरोसा रखा। प्रतियोगिता शुरू हुई और एक एक करके सभी चिड़िया उड़ने लगी। जब कोको की बारी आई तो उसने अपनी पूरी ताकत लगा दी। वह लगातार उड़ती गई और अंत में वह सबसे ऊंचा उड़ गई। सब चिड़िया हैरान रह गईं और कोको की तारीफ करने लगी। अब कोई उसका मजाक नहीं उड़ाता था। कोको ने साबित कर दिया कि मेहनत और लगन से कोई भी अपनी कमजोरी को ताकत बना सकता है। सीख, मेहनत ही सफलता की असली सीढ़ी है। जो लगातार कोशिश करता है वही अंत में जीतता है।